नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो पर। आज के इस वीडियो में आप देख रहे होंगे जैसा कि हमारे पास में एक ओला की बैटरी आई है और ये 4 किलोवाट की बैटरी है। और इसमें जो है प्रॉब्लम ये है कि ये डीप डिस्चार्ज में जा चुकी है और अभी जो ये बैटरी आई है रिपेयर होने के लिए आई है। तो अभी मैं आपको इस बैटरी का थोड़ा सा डिटेल दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 4 किलोवाट की बैटरी है और इसका जो मैन्युफैक्चर है वो 7/2024 का है और लगभग ये 1 से 1.5 महीने बैटरी जो है ये गाड़ी जो है चली नहीं है, तो इस वजह से ये डीप डिस्चार्ज में जा चुकी है। और इसका पैक एनर्जी देख सकते हैं 3.9 किलोवाट आवर का है, यानी कि जो बैटरी की पूरी कैपेसिटी है वो 4 किलोवाट आवर की बैटरी है, जिसका मिनिमम वोल्टेज 35 है और मैक्सिमम वोल्टेज 58.8 वोल्ट है। और जो इसका कैपेसिटी है वो अगर एएच की बात करें तो 76.8 एएच की बैटरी है ये पूरी कंप्लीट। और ये मेड इन इंडिया इसमें बैटरी दिखा रहा है और इसमें आप देख सकते हैं 7/2024 की मैन्युफैक्चर है। और ये आप ये समझ सकते हैं कि अभी अप्रैल का मंथ चल रहा है 2025, 1 साल भी नहीं हुई है और ये डिस्चार्ज की प्रॉब्लम आ चुकी है। तो अगर आप ज़्यादा दिन तक गाड़ी को जो है चलाते नहीं हैं या वो खड़ी रह जाती है आपकी गाड़ी ओला की, तो डीप डिस्चार्ज में चली जाती है। और कंपनी जो है वारंटी क्लेम नहीं करती है डीप डिस्चार्ज की। जब डीप डिस्चार्ज में चली जाती है बैटरी तो वो फिर चार्ज नहीं होती है और ना ही आपका जो गाड़ी है वो चलता है। तो आपके पास में भी कोई भी ओला की बैटरी हो या कोई भी लिथियम आयन बैटरी हो, उसे रिपेयर कराना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी हमारे पास में ये ओला की 4 किलोवाट की बैटरी आई है, जो सबसे बड़ी वाली बैटरी होती है ओला S1 प्रो की। तो ये हमारे पास में आई है और ये अभी रिपेयर हो जाएगी, 2 से 3 दिन में ये रिपेयर हो जाएगी। और रिपेयर होने के बाद में जिस तरह से रिपेयर करेंगे वो भी हम आपको इसी वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखें और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। वीडियो पर बने रहिए और हम आगे की वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं कि किस तरह से ये ओपन किया जाएगा और इसे ओपन करने के बाद में हम किस तरह से इसे चार्ज कर रहे हैं और जो सारे सेल हैं उसे हम किस तरह से चार्ज करेंगे वो भी हम आपको वीडियो में बताएंगे। इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं नट दिया गया हुआ है, तो इन सबको ओपन करना होगा। इसके अंदर में BMS है, यहाँ से स्क्रू लगे होंगे, ये लगे हैं सारे स्क्रू, इन्हें हमें रिमूव करना है और इस तरह से हम ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर भी ये दिए गए हैं इन दोनों पैनल में स्क्रू, इसे भी ओपन करना होगा। इसके नीचे में BMS है, ये हमारा कनेक्शन है जो हमारे व्हीकल के साथ में होता है। और यहाँ की तरफ में आप देख सकते हैं यहाँ पर प्लस और माइनस का, और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लस और माइनस का टर्मिनल भी दिया गया है। तो यहाँ से जो है हमारी बैटरी जो है गाड़ी के साथ में कनेक्ट होती है। तो ये ओला S1 प्रो की बैटरी है और ये डीप डिस्चार्ज में जा चुकी है, तो ये रिपेयर होने के लिए हमारे पास में आई है। इसकी रिपेयरिंग की वीडियो आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। और कोई भी लिथियम बैटरी हो उसे रिपेयर करवाना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और वीडियो पर आप सभी का बने रहने के लिए धन्यवाद।